हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू खकान अली ब्लॉग्स। तो यार आज हम लोग आए हुए हैं चेरी बिरयानी पे। लोगों की रिक्वेस्ट थी, बहुत लोगों की, तो यार मैंने कहा इधर का स्पेशल किस्म का व्लॉग होना चाहिए। ऑनेस्टली एंटर हुआ हूँ, हाय स्वाद आ गया। बोटियाँ छोटियाँ बड़ी टैट किस्म की पक रही थी, ठीक है ना। तो यार बिरयानी शिरयानी बड़ी A1 किस्म की लग रही है। इतनी हाइप है तो किसी वजह से होगी, कोई एक बंदे ने नहीं यार, कुछ 4-5 लोगों ने मुझे रिसेंट टाइम में ही कहा है। तो मैंने कहा यार डेफिनेटली उधर का ब्लॉग बनना चाहिए। तो यार आपको भी सारी जगह जगह दिखाता हूँ, रात से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कितनी कोई फेमस जगह है गुजरांवाला की, ठीक है ना। आपको शुरू करने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे साथ रोटी इंजॉय करें। लेट्स गो। I'm not thinking about how long it's gonna take now. I'm just thinking about our lives. You and me just laying blankets on a beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby. I'm so glad I didn't give up easy, chasing after you. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying solo. Hop into the cockpit, I can be your rocket. Take flight. So what if you been sitting there and thinking all this time? What's your mind type? Been telling you to make you believe that the right guy ain't right here. Every single second I just feel like I should say that I'm so glad I couldn't quit you. Every single moment I just hope you feel the same. It heals me when you say that you're done. Take flight. So what if you been sitting there and thinking all this time? Oh. What's your mind type? Been telling you to make you believe that the right guy ain't right here. Right now, I will be right here. Right now, I will be right here. Right now, I will be right here. Right now, I'm right here. अस्सलाम वालेकुम जी, तहसीन रहमान, क्या हाल चाल है आपके? सर अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है जी यार। ये यहाँ पे फ्लोर मैनेज करते हैं, ठीक है ना। तो अभी हम इनसे इधर के बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन लेते हैं जी कि यार आप बता सकते हैं कि कितनी देर हुई है इस काम को शुरू हुए? जी सर बताऊंगा, क्यों नहीं सर, इसको 4 महीने हो गए हैं, कुछ दिन ऊपर है। ठीक है। तो इनकी मेन ब्रांच कहाँ पे है? क्योंकि इसका यार काफ़ी नाम है गुजरांवाला में। जी चेरी रेस्टोरेंट फैमिली, ठीक है ना। जी सर। तो सर इनकी जो ब्रांच है ना, दूसरी पहली जो है वो खैली बाईपास में है। बिल्कुल ठीक हो गया। और ये उनकी दूसरी ब्रांच है जी अंडर बाईपास। ठीक है, तो अभी इसको मज़ीद एक्सपेंड करने का भी कोई प्लान है जी आपका? सर इंशाल्लाह है, तीसरी भी ओपन होएगी। और वो किस जगह पे होगी? सर वो राल ही होगी। ज़बरदस्त। हम कैंट वाले लोगों के लिए चलें, आसानी हो जी जाएगी। सर, तो साथ आप बता सकते हैं यार इधर की स्पेशलिटी क्या है?
साथ ज़्यादा इनकी बिरयानी मशहूर है, अच्छा तो ये ज़्यादा सेल होती है। और सुबह नाश्ते के टाइम में वाइट चने हैं, वाइट कौरमा है और मटन कौरमा, मटन कीमा होता है ज़बरदस्त ज़बरदस्त और रोगनी नान होते हैं अच्छे किलों वाले सर। ज़बरदस्त, मज़ा आ गया, सुन के स्वाद आ गया जी। सारे इंशाल्लाह हम टेस्ट भी कराएंगे आपको, ठीक अभी है ना, कराएंगे। तो अभी आप ऐसा काम करें कि मेरे लिए ना एक फिट सी बिरयानी, साथ ऊपर लेग पीस फिट किस्म का पका हुआ, ठीक है ना, बिल्कुल फ्रेश और होगा। साथ चने और रोटी वगैरह अगर अवेलेबल है, अब क्योंकि ये सर, नाश्ते की आइटम है मैं जी जानता जी हूँ। जी सही ना, नाश्ते जो है ना चने हो गए, बस 2 बजे के बाद ना फ्रेश रोटी होती है, देसी रोटी। डन हो गया, वो कर दें ताकि जी सर, हम ओके अपने सर। ऑडियंस को दिखा सकें कि जी सर, इधर की क्यों नहीं सर? स्पेशलिटी। जी सर, ठीक है, ठीक हो गया। ओके सर, थैंक यू जी, वेलकम सर, थैंक यू सो ओके मच। सर, थैंक यू। अच्छा तो यार आप इनकी ज़रा प्राइस के बारे में मुझे बता दें। जी सर, ये जो प्लेट है, जो हाफ प्लेट है, ये 290 की है, फुल प्लेट 320 की है। ज़बरदस्त, इसमें पीस मुकम्मल होता है, चेस्ट हो चाहे लेग हो। अच्छा ठीक हो और गया। चने, ये चिकन वाले चने होते हैं, इनका टेस्ट अलग है। 120 की हाफ प्लेट है, बहुत ही है। अच्छा अच्छा अच्छा, और ये देसी रोटी है, और हाफ प्लेट भी आती है किस चीज़ की वो? ये चनों की? ये हाफ 120 की है, हाफ 120 की है और फुल प्लेट 240 की होगी। और रोटी आपकी किस तरह आप लोग देते हैं? रोटी है 15 रुपये की सर रोटी है। ज़बरदस्त फ्रेश ज़बरदस्त, रोटी होगी, लेग पीस फ्रेश, जस्ट फ्रेश है। और साथ स्टिंग। सर रास्ता जो आप बिल्कुल खाला से ऐसे पानी मिक्स नहीं करते हैं, ट्रेनिंग सर ये फ्री होता है। ज़बरदस्त, रायता बिल्कुल फ्री है और बिल्कुल खालिश है। आय हाय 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 यार, तो फाइनली खाना आ चुका है। ओए होए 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 होए, ये चने देखो यार, इसमें प्रॉपर चिकन नज़र आ रहा है, ठीक है ना, बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म की चीज़ लग रही है। तो लेते हैं अपनी पहली बाइट। हैवी किस्म की बनाते हैं बाइट ताकि मज़े पूरे पूरे आए हैं। अखीर लग रहे हैं यार, और ये इस टाइम अवेलेबल नहीं होते, बट ब्लॉग के लिए हो गए हैं थोड़े बहुत अवेलेबल, ठीक है ना, इस टाइम तक ख़त्म हो गए होते हैं। ओह बड़ा ही यार यूनिक टेस्ट है। ब्लैक पेपर का बड़ा अच्छा स्ट्रॉन्ग टेस्ट है, जिसकी वजह से मुझे बहुत पसंद आ रहा है। और जो चिकन है, ब्लैक पेपर का इसलिए ज़्यादा टेस्ट आ रहा है, मैं नज़र आ रही है ब्लैक पेपर साबुत भी पड़ी हुई है अंदर, ठीक है ना। तो यार चिकन की रेशे जो होते हैं प्रॉपर नज़र आ रहे हैं, बड़ा खीर किस्म का बना हुआ है, देखने में बड़ा सेटिस्फाइंग था, और खाने में तो ओए होए होए होए। उस टाइम है रोटियां, नान होता, फुल ऑन नाश्ते का माहौल टाइट हो जाना था। आउटस्टैंडिंग, ठीक है ना। रेट शेट आपको यार उन्होंने बता दिए हैं, बाकी ज़रूर आएँ, ज़रूर ट्राई करें यार, इनका नाश्ता भी करके जाएं। लेते हैं यार इनकी मेन आइटम को ट्राई करते हैं फिर। चिकन पीस, चिकन पीस के दीदार कराएं पहले तो। ये चेक करो, हैवी किस्म का पीस है यार, कोई कंजूसी वाला चक्कर नहीं है भाई। गुजरांवाला की टॉप जगह ऐसी हैं, ठीक है ना। तो अब बनाते हैं अपना पहला बाइट चिकन, और पहले तो वैसे बिरयानी ट्राई करनी चाहिए, ठीक है ना। पहले सादी सिर्फ बिरयानी ट्राई करते हैं, अल्लाह करे यार स्पाइसी हो, बिरयानी शुड भी स्पाइसी हो। ओहो हो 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 हो,
ओए होए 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 यार, अचार का टेस्ट आ रहा है कसम से, ऐसे लग रहा है अचार में पके हुए हैं। ओए होए होए होए, अखीर किस्म की यार, अखीर किस्म की। मैं तो कहता हूँ यार इसका नाम ना अचार बिरयानी रख देना चाहिए, इतना स्ट्रॉन्ग अचार का टेस्ट है और अमेजिंग है। मस्ट ट्राई करें क्योंकि यार ये टेस्ट मैं आपको उस तरह अचार का टेस्ट इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि काफ़ी हद तक अचार का टेस्ट है, बट ये चीज़ आपको इधर आके एक्सपीरियंस करनी पड़ेगी। ओह आउटस्टैंडिंग है यार, आउटस्टैंडिंग है, आउटस्टैंडिंग है, ठीक है ना। लेते हैं एक और बाइट और उसके बाद लेते हैं चिकन के साथ। सुपर सुपर सुपर। अखीर किस्म की है। तो हम इसके साथ यार अब ये पीस इनके बिरयानी का पार्ट है तो ट्राई करते हैं इसके साथ कैसा वो बनता है, ठीक है ना। हमने ठीक ज़रा अच्छा हैवी किस्म का ले लिया साथ, इसको हम बनाते हैं बाइट के अंदर। ठीक है ना। ब्लैक पेपर यार इसमें भी मसाले साबुत नज़र आ रहे हैं, ठीक है ना। बड़ा ज़बरदस्त किस्म का ब्लैक पेपर इसमें भी स्ट्रॉन्ग है, बट आई लव इट, ठीक है ना। ओह ओह, जो बिरयानी का चिकन के साथ एक्स बना है ना, बात ये है कि यार इसके ना जो अंदर पीस के अंदर जो मसाले वगैरह यूज़ किए हुए हैं ना, वो एक तो ऐसा लगता है जिसमें बिरयानी के साथ बिल्कुल एडजस्ट करके किए हैं, बड़े ज़बरदस्त किस्म के हैं। तो लेते हैं इसका एक सोलो बाइट। वेरी गुड, बट यार बहुत अच्छा है, बट अगर इसको परफेक्ट करना है तो बिरयानी के साथ खाएं, सोलो वाला नहीं सीन, ठीक है ना। सोलो खाना चाहते हैं, हाँ बहुत अच्छा है, ठीक है ना, ज़बरदस्त किस्म का है। बट बात ये है कि यार बारबेक्यू तो गुजरांवाला जगह जगह आपको मिल जाएगा, बट बिरयानी नहीं। आउटस्टैंडिंग है, बहुत ही हैवी किस्म का टेस्ट है। एक और काम करते हैं, हम लेते हैं चने और इनके साथ बाइट बनाते हैं। अच्छा है, बट चिकन पीस वाली बात नहीं है, ठीक है ना। बहुत ज़बरदस्त है। तो लास्ट बाइट हम लेते हैं यार रायते के साथ लगा के, बड़ी हैवी किस्म की बना है, बिल्कुल खालिस किस्म का रायता है। इसको हमने किया, ये डाला चावलों पे, चावलों की एक ज़बरदस्त सी बाइट बनाई, ऊपर डालते हैं हम चिकन। ओए होए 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 होए, माइटी। रायता ना यार अपना आप बता रहे हैं,
जो खालिश है और होममेड दही वाला टेस्ट है, ठीक है ना, हल्का सा खट्टा सा, बहुत ज़बरदस्त, एक्सीलेंट है यार। तो Haven't I suffered enough to let you go? After all that you, I had you gone. After all that. यार बात ये है कि मैं जो कह रहा था ना स्ट्रॉन्ग टेस्ट इतना क्यों है, और मुझे अचार जैसा लग रहा था, तो वाकई ही अचार डला हुआ है अंदर, ठीक है ना। ओए होए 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 होए, बहुत ही हैवी किस्म का टेस्ट था यार, बगैर पता लगे देखो इतना स्ट्रॉन्ग टेस्ट था कि आइडिया हो गया था कि यार अचार का टच ज़रूर डला हुआ है, बट जितना भी डाला हुआ है ना अन्नी डाला हुआ है, खीर मज़ा है, चासा आ गई है, ठीक है ना। तो यार मस्ट आना है, मस्ट ट्राई करना है, कोई सेकंड ओपिनियन रखना ही नहीं है इस जगह के बारे में यार, आउटस्टैंडिंग है, यू विल लव इट, ठीक है ना। और इम्पॉर्टेंट बात, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक करें, क्योंकि यार इस तरह के बड़े बड़े टाइट किस्म के खाने आगे भी चलते रहेंगे। तो ये गुजरांवाला का बड़ा फेमस स्पॉट था आपके लिए स्पेशली, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।